बहुत अच्छा लग रहा है लेकिन हमारा सबको टीम को बहुत प्राउड हो गया लेकिन हम इंडिया टीम जीत के है ना ये छोटा बात नहीं था बड़ा बात है ये रियली हम ऑल ऑफ माय टीम प्रूव इट हम कितनी मेहनत लगी आज आने में और वो आज सब मेहनत वसूल हो गई है सारा मेहनत वसूल हो गया आज आपका बहुत मेहनत किया मेरा एक ही नहीं हमारा पूरा टीम बहुत बहुत मेहनत किया लेकिन हमारा क्या टीम और समर्थन हम सब लेकिन स्पेशली आई आई थैंकफुल मानते सर आ, आ, मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है रियली आई प्राउड ऑफ माय टीम अच्छा सबसे मुश्किल मैच कौन सा रहा पूरे टूर्नामेंट में जिसे लगा आपको कि निकालना बहुत मुश्किल है मुश्किल नहीं था लेकिन हमारा टीम मेरे को पता है हमारा टीम बहुत स्ट्रांग है इंडियन टीम है ना वो लोग पूरा अलग टीम लोग बहुत डरते हैं हमारे साथ खेलने के लेकिन रियली हम लड़का लोग साथ खेलने को भी रेडी हम कुछ हफ्ते है तो कितना शानदार अनुभव कितना अच्छा फील हो रहा है वापस जाने की वितार, वितार भी अभी से बढ़ गई है जल्दी से तो देश पहुंचे और देशवासियों को कब दो बहुत हम, मैं सोच रही हूँ मेरा मेरा टीम को सब रात पूरा नींद नहीं आया लेकिन हमको जीत लेकिन <laughs> जो गालियां थी वो आज वो ताली में बदल गई होगी जितना आप सबने आपकी बात नहीं करूंगा पूरी टीम की बात करूंगा लोगों ने मजाक भी उड़ाया होगा क्या खेल रही है लड़कियाँ क्रिकेट खेल लेंगी आज जवाब दे दिया यस yes. आज वो ताल गालिया तालियां बदल गई आपको लोग द्राज़ yes. द्राज़ yes. द्राज़ yes. द्राज़ yes. अच्छा इंडिया आगे किससे मिलना चाहोगे आप लोग कौन सा क्रिकेटर है कि और फीमेल मेल में तो किससे चाहोगे मिलना आप सब क्या आपको मिले सबको सब सब सबको मिले और ये जीत किसको समर्पित करना चाहोगे अपनी शानदार जीत इंडिया इंडिया एक बार जोर से उन्हें चेयरअप करके दिखा दो इंदि পরিবারের সকলের সুস্থ থাকার একমাত্র ঠিকানা কাছরাপাড়া পলিক্লিনিক বা নাইট অ্যাঞ্জেল নার্সিং হোম কেনাকাটার একমাত্র ঠিকানা আগমনী বাসন্তী এখানে আমাদের সবথেকে থেকে মানে এখানে আশেপাশে দেখছি একটু খাবার একটু অসুবিধা হচ্ছিল তো আমি দেখলাম কি এখানে একটা ছোট্ট একটা চায়ের দোকান করবো তারপরে চায়ের দোকান থেকে ভাবছি ছোট একটা ধাবা করে দিচ্ছি ছোট ধাবার থেকে দেখছি এবার একটু সাজিয়ে এই আস্তে আস্তে করতে করতে এইভাবে হয়ে যাবে আমি নিজেও ভাবতে পারিনি ব্যবহারের জন্যে আমাদের এখানে কার পার্কিং থেকে নিয়ে গেস্ট খাবার থেকে নিয়ে বাড়ি এরকম কিছু ব্যাপার যদি থাকে তো মানুষকে বাড়িতে আমরা সার্ভিস দিতে পারবো এইভাবেও আমরা চেষ্টা করি একদম সাধারণ বাইরে থেকে অনেক সিট বেস্ট মধ্যে খাওয়াটা কোয়ালিটিটা সবসময় পাবেন একবার আমি মানুষকে একবারই বলবো কি একবার আমাদের কাছে এসে একবার টেস্ট করে যাবেন দুপুর বেলা থেকে আরম্ভ আমাদের খাওয়া থালা বেঙ্গলি থালা চাইনিজ ফুড সবই আছে একবার এসে টেস্ট করে যাবেন চ্যানেলের মাধ্যমে বলি একবার আসুন দেখে নিন আমার নাম রঞ্জন কেশরি রান্নাঘরকে আরো অত্যাধুনিক ভাবে সাজাতে সমস্ত কিছু পেতে চলে আসুন নৈহাটি গৌরীপুর চৌমাথা বাজার কেসরি লাইট হাউস